अस्सलाम वालेकुम भाईजान। मैं एक किसान वेब्स के उत्ते चैनल क्रिएट किया उन्होंने कि किसान की रहनुमाई थी भी आ, लेकिन फ्लड के आवन की वजह नाल ना उन्होंने फ्लड जा वीडियो अपलोड करना खड़ा। मैं अज अपने इलाके आया खड़ा मौजूद राजे भुट्टो ये बंद तमीरात थी ना पे हुकूमत की तरफों NH की तरफों। ये सी मेरी ज़मीन है, ये सारी ज़मीन पे वे सारी टोटल इतना 85 भी गए। इस सामने से खूह अपना खड़े उस सामने प्लेटा नजर जा पिया उस जनाब को। ये मेरी ज़मीन के विचों बन आंदा पे से 4 एकड़ मेरी विच आ गई है ज़मीन बन दे विच मौजूद राजे भुट्टे वाले बन दे विच। ये आदि सूरत हाल है सी। इंशाल्लाह बन टुके के नेड़े पुजा वधे इंशाल्लाह 2-3 घंटे दे विच ओ उथा पुज वे सी जरा टुका बच्चे पे वे इतना इंशाल्लाह इहो कुछ रह गए। बस दुआ की दरखास्त दुआ करे सो जरा नुकसान थे रहे सी थी गए अल्लाह रहमत करे अल्लाह करम करे दे बस खसूसी दुआ की दरखास्त।